शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाले जानवरों में गिनाता है। पर क्या आपको पता है कि ये तेज दौड़ता कैसे है? अगर आपको नहीं पता तो आइए मैं आपको बताता हूँ। शुतुरमुर्ग के एक पैर में दो पंजे होते हैं, यानी दो पैर में चार पंजे। इन्हीं पंजों के कारण वो तेज दौड़ते हैं। भेड़िया जानवरों के साथ साथ इंसानों को भी खा जाते हैं। भेड़िया की गिनती दुनिया के सबसे खतरनाक जानवरों में होती है। भेड़िया के 42 दांत होते हैं, जिन दांतों के बीच वो हमें चबा जाते हैं। ब्लू व्हेल को दुनिया का सबसे लंबे जानवरों में गिना जाता है। ब्लू व्हेल की लंबाई 33 मीटर होती है और इनका वजन 180 टन होता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।